आज माँ का फोन आया था, बोल रही थी बेटा घर पे आ जा, तेरे बिना घर सुना सुना सा लगता है। मैंने कहा कि माँ मन तो मेरा भी करता है घर पे आने के लिए, किसका मन नहीं करता कि अपने घर पे आके रहे, लेकिन माँ घर परिवार को भी तो देखना है ना। एक तू ही तो है जो कमाने के लिए नहीं बल्कि खाने के लिए बोलती है, बाकी सारी दुनिया कोई मदद नहीं करती। माँ तेरा बेटा अगर कमाएगा नहीं तो खाएगा क्या, परिवार को चलाएगा कैसे, जिंदगी की जिम्मेदारी में व्यस्त है तेरा बेटा।